جو ہے آگے جان دی داستانی زندہ بہت بہت شکریہ بہت بہت دھنیہ سرکاریو شری گڑھ کلان جی کی حضوری میں جو بیٹھی سات سنگ جی آج آپ ماتا جی کے انتم ارداس کے اکتر ہوئے ہاں اور پاک مہر جی اور پال جی ان میرا بڑے چر تو میل جول رہا اور انہوں نے بوا جی میرے پنڈ سارے دادی جی لگتے سن اور بہت ہی میل وطن والا پروار شروع ہو رہا مادا جی نے انتم کا سارے ساتھ سن بھائی جی کا خالصہ بھائی جی کا مادا جی ਗੁਰਦੇਵ ਭਾਅ ਜੀ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਨਿੱਘਾ ਸੁਭਾਅ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੰਜ ਬੇਟੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਬੇਟੇ ਸੀ ਕੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਵਿਚਾਰੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰਾਈਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉਹ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਦਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬਣਾਇਆ ਵਾ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਉਹ ਵਾਹ ਫੜਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰਦਾ ਵਾ ਉਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਪਾ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਉੱਚੇ ਉਹਦੇ ਖੜਿਆ ਸੀ ਉਹਨੇ ਦਾ 200 ਬਣਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਬਣਾਇਆ ਉੱਚੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਖੜਿਆ ਉਹ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਿਚਰਦੇ ਆ ਮੇਰੀ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ ਸਾਡੇ ਹਲਕਾ ਬਾਬਾ ਬਰਨਾਲਾ ਦੇ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਸਾਹਿਬ ਸਰਦਾਰ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭਲਾਈਪੁਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੋ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨਗੇ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭਾਈ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਮਾਤਾ ਜੀ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਦਾ ਵੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਇਨਸਾਨ ਸਨ ਬੜੇ ਮਿਲਾਪੜੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਗੁਰਬੇ ਦੇ ਕੰਮ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਸਨ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪਰਿਵਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕੋਲੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਅੱਜ ਮਾਤਾ ਸੁੰਦਰਾ ਜੀ ਦਾ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਗਮਟਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਪੰਡਿਤ ਧਿਆਨ ਚੰਦ ਦੇ ਘਰ ਅਤੇ ਮਾਤਾ ਤੇਜ ਕੌਰ ਦੀ ਕੁੱਖ ਤੋਂ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਇਹ ਦੋ ਭੈਣਾਂ ਅਤੇ ਦੋ ਭਰਾ ਸਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੂਜੀ ਭੈਣ ਸੀ ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਰੂਪ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੰਤਾਂ ਵਾਂਗ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲ ਚੰਦ ਜੀ ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਰੂਪ ਲਾਲ ਜੀ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਰੂਪ ਲਾਲ ਜੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹਨ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਆਇਆ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਹੈ ਜਾਂ ਵੀਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਦਮ ਆਪਣੇ ਮੱਥੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾਉਣਾ ਅਤੇ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਾਸੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਵੀ ਹੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇਸ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ੀ ਪਿਛਲੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ੀ ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਧੰਨਵਾਦ ਜੈ ਜੈ ਹੋ
राम सिमर राम सिमर
राम नाम और में और कहते ने हृदय साढ़े वो उपरों उपरों गा के नहीं पर क्यों कहते ने के राम नाम हृदय के अगर चले जावे इंसान तेरे जाके सब नहीं को ये दुनिया दिया सारिया बस्ता तकड़ी दे एक पले दे विच पा रही है और एक पलड़े दे विच राम नाम पा लिए ते तब भी महाराज कहते हैं जाके सब नहीं को फिर भी प्रॉपर नहीं वो कहते हैं जे सिमरे संकट मिटे जिस दिन सिमरन के नाल संकट मिट जाते ने इंसान तेरे और एक मैं सर्टिफिकेट कहते ने होर दिना के दस तिहार को इस राम नाम के सिमरन के नाल परमात्मा के दर्शन भी हो जाते ने और तेरे सारे जिहड़े ने दैहिक बौद्धिक दैहिक दैविक बौद्धिक तापा जिहड़े इतने प्रकार के ताप ने इंसान के वो सब दूर हो जाते हैं। दूसरे पासे रामायण कह रही है तुलसीदास जी महाराज सुंदरकांड कि तार स्वर्ग अपवर्ग सुख धरिए गुला एक अंग तूल न ताही सकल मिली जो सुख लव सतसंग सियावर राम जय जय राम रे प्रभु राम जय जय राम तुला के तेरे तकड़ी नू तकड़ी तो ही तर जड़ी महाराज कह रहे ने कि एक तकड़ी विच पा लो मुक्ति का सुख भी पा लो स्वर्ग का सुख भी पा लो दरिए तुला एक अंग तू ना का ही सकल मिली वो कहते ये पासक नहीं है जो सत्संग दे एक लव कहते ने एक बारी आके टपक लिए फिर खोल लिए तो कहते ने लव इन्ने समय नू कहते ने लव जो सत्संग दे विचों जो कुछ भी हासिल होना है इंसान ये ना स्वर्ग का सुख और ना अपवर्ग मुक्ति का सुख तुलसीदास जी अगे होर कहते ने हे गरण उन्हां वास्ते
ਸਿੰਧੂ ਅਨਿਲ ਸਿਤਲਾਈ ਗਰੜ ਸੁਮੇਰੂ ਰੇਨੂ ਸਮਤਾਹੀ ਅਰੇ ਰਾਮ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਜਿਤਵਾ ਜਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਰਾਮ ਦਾ ਅੰਦਰ ਸਿਮਰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਮ ਚੜ੍ਹੇ, ਵਰਨਾ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਤੇਰੀ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਰਾਮ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਟਾਈਮ ਤੂੰ ਅਗਰ ਖਿੰਗਾਰਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹੋਣਾ। ਜਾਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਾਦਾ ਜੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਇਸ ਪਿੰਜਰੇ ਤਾਇਆ ਰੱਖੋ।
कोई कहता मैं हिंदू हाँ, कोई कहता मुसलमान हाँ,
असलियत यह है कि तू कुछ भी नहीं। अज माता जी चले गए, वो जे कोई करके गए हो गए तो सिमरन भजन जे कोई किया होगा तो नाल लै गए हो, क्योंकि आत्मा ने तो सिर्फ वो ही लैके जा सकता। कभी उन्होंने घर काट भी बनाए होंगे, उन्होंने जमीन जायदाद भी बनाई होगी, उन्होंने सोना चांदी भी बनाया होगा। अच साड़ी वास्ते सीखा है वो लैके गया कभी कोई घर कभी नहीं लैके गया। जो कोई भी असि कर रहे हैं ये उन्होंने परमात्मा के चरणों के विच बेनती असि सारे करने वास्ते इकट्ठे हो। कहते आओ सारे रल मिल के उस परमपिता परमात्मा के चरणों के विच अरदास करिए। अज असीं की कहते जी अंतम अरदास अंतम किरिया के विच शामिल होने वास्ते आए हैं। कभी असीं किसी वास्ते इकट्ठे हो रहे हैं, कोई साडी वास्ते इकट्ठा हो जाएगा। जब असीं चले जावांगे साडी वास्ते भी कोई इकट्ठे होणगे। तो याद रखना जिस तरह असीं गप्पां मारदे हां ना आके मेरिया भैनों मैं अज असी माता जी ने इस इकट्ठ के आके कोई तवज्जो नहीं दे रहे या उन्होंने वास्ते असी कोई प्रार्थना ही नहीं कर रहे। साडे वल वेख के साडे बच्चे भी आवणगे, वह भी आके बैठणगे 10 मिनट, वह भी रोटी पानी खाणगे, घर नूं तो ही टिम जाणगे। साडी वास्ते प्रार्थना किसी ने नहीं करनी, याद रखना घर नूं मेरे। अगर तुसीं चाहते हो कि तुहाडी वास्ते कोई प्रार्थना करे आके इकट्ठे हो के, क्योंकि जानी अरदास कभी बिरथा नहीं जाती। तो तुम माता जी वालू माता जी वास्ते प्रार्थना करके जाओ। हे महाराज जो भाई अरदास करते थे तो कहते थे कि ये जन्म के दौरान कई गुणा चुका हुई हो महाराज तो तेन पर्दा निवास कहते हैं, गरीब निवास कहते हैं। इस जीव के पर्दे घट ढक लेना, इनू अपने चरणों में आई है जिहड़े आ वो एक मुहावरा कहते रहे हैं कि पुत पुत हो जाते हैं मगर मावा या मापे को मापे आंखों में जब पैदा चंडाल होगा एक पोली ये चंडाल होगा। दूसरी घड़ी में पैदा हो अगर दूसरी घड़ी में पैदा हो अगर तो दुनिया इसको झुकाएगी सर, तो दुनिया इसको झुकाएगी सर। तीसरी घड़ी में कर श्रीमान होंगे, तीसरी घड़ी में कर श्रीमान होंगे, फिर किसी राजा के दीवान होंगे, फिर किसी राजा के दीवान होंगे। चौथी घड़ी में करिए पैदा होगा, चौथी घड़ी में करिए पैदा होगा, तब लिखा है गुड़िये राजा होगा।
फिर लिखा है कि खुद ही राजा होगा। पंडित जी कह लगे कि देखो इसी घड़ी में कार्य लाल होगा, फिर समझो कि कोई चंडाल होगा। अगर दूसरी घड़ी के रूप में पैदा होएगा, ऐसा प्रभावशाली होएगा कि इस दुनिया सिर चुकाएगी। कि अब सुना जाता नहीं और बयान, और मेरे को होर को सुनो। पंडित जी ने दसिया, मैं सुन लिया, तो मैं कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं करना चाहती जो वो चंडाल कहा दे। दर्द से कोयला के बोलिए मां, अब सुना जाता नहीं और कच्चा पर चौकी घड़ी पैदा करूं, कच्चा पर चौकी घड़ी पैदा करूं। कह लगी के मैं उसे दम दमे ले तैनू पुतना पहला चाड़ के अमन आकाश ते, ते फिर पटक जमीन ते सुटना। उस बाद में तुम माफी मंगा के दीवे दिलों जिंदगी का खेल में दीवे दिलों जिंदगी का खेल में गुजर जाना दीवा जय जय राम फिरे प्रभु राम।
आज हम एक दिव्यात्मा को अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए इस जगह पर इकट्ठे हुए हैं। परमात्मा की बनाई हुई इस सृष्टि में परमात्मा ने जिस लोक का हमें निवासी बनाया है, जिसे हमारे धर्मशास्त्रों में मृत लोक कहा गया है, उसकी यही रीति नीति गीति प्रतीति है। जात से ही ध्रुव मृत्यु, जो पैदा होता है उसी के लिए शरीर छोड़ना है। लेकिन धन्य है हमारी ये भारतवर्ष की पुण्यभूमि, धन्य है यहाँ के श्रद्धावान आस्तिक जन, और धन्य है हमारे वो ऋषि मुनि, हमारे पूर्वज, जिन्होंने न सिर्फ जीवन में इतनी ही अनुभूति प्राप्त की या इतना ही ज्ञान प्राप्त किया कि जात से ही ध्रुव मृत्यु, जो पैदा हुआ है उसे मरना है, न केवल इतना बल्कि ध्रुवम जन्म मृत्य भाई, जो इस संसार से गया है। पहले तो जिस ढंग से पानी इस संसार में किसी के द्वारा आता है, इसी प्रकार किसी का सहारा यहाँ से जाने के लिए चाहिए, और जो जाता है उसे एक दिन इस संसार में आना भी है। एक बार नवी शरण सौभाग्य नवी शरण के पुण्य पावन तीर्थ, जिस प्रकार आज हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, सारी पृथ्वी पर रहने वाले जितने भी संत महंत हैं, जिन्हें हम ऋषि मुनि कहते हैं, जिन्हें हम पीर पैगंबर साधक कहते हैं, एक बार भगवान का स्मरण करने के लिए उस पुण्य भूमि पर इकट्ठे हुए थे। धार्मिक मेला लगा हुआ था, वैसे उस नैमिषारण्य के दिन पर साल में 3 बार लोग जरूर इकट्ठे होते थे, एक कार्तिक का मेला, एक माघ का मेला और एक जो ये वैशाख का मेला चल रहा है, इन 3 बार वहां पर सारे ऋषि मुनि इकट्ठे होते थे और धर्म पर चर्चा होती रही है। जब धर्म चर्चा होती है तो उसमें सृष्टि के विषय विवरण तो होता ही है, भगवान की सुंदर सुंदर लीलाओं का भी उसमें यशोगान होता है, और जीव मात्र का कल्याण किस प्रकार हो यह भी विचार अवश्य होता है। एक बार वहां पर जब यह धर्म संसद जुड़ी हुई थी तो बहुत सारे व्याख्याताओं ने, बहुत सारे प्रवक्ताओं ने भगवान का यशोगान किया, सारी सृष्टि में होने वाली हर हलचल का विवरण एक दूसरे को सुनाया, और स्वयं किस प्रकार हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं, भगवान किस प्रकार संसार में अपने जनों को सहयोग देते हैं, अपने जनों का होते हैं, इन सब बातों पर चर्चा हो रही थी। एक बूढ़े से महात्मा ने बीच में से कह दिया, भाई ये जो आज मैंने कथा सुनी, ये कथा तो इसी संसार की है कि कोई भगवान है, किसी को भगवान का भजन करना चाहिए, किस भांति करना चाहिए, क्या इस संसार में भगवान ने क्या कुछ किया, मैंने तो ये कई बार सुना, लेकिन क्या आदमी का जीवन भी ऐसा ही है कि आया है, यहाँ रहना है, कुछ उसे बनना है और थोड़ा बहुत भगवान का भजन करके अपने लिए कोई कल्याण का मार्ग हो जाए, तो बाकी क्या है। जब बाकी की बात आई तो किसी को भी कोई उत्तर सुझाई नहीं दे रहा है। क्यों नहीं सुझाई दे रहा है कि इस संसार में आते कुछ भी बन जाए, हर किसी को जात से ही ध्रुव मृत्यु, एक बार जो आया है उसे अवश्य ही ये शरीर और शरीर के साथ ये संसार और संसार के साथ सारे संसार लोग के साथ में छुट्टी हो जानी है, ये सब कुछ छोड़ना पड़ेगा। तो जब छोड़ने की बात आई तो इतने में जो महात्मा ने कथा की थी कि अंत काल महत्व, किसने कहा
जरा दुखम किसी ने कहा, जया दुखम किसी ने कहा, जरा दुखम और किसी ने कहा अंत काल बाद। किसी ने जे मात्र के संसार में आने की बात की कि बड़े मुश्किल से प्राणी मात्र से होता हुआ इस संसार में आता है। अगर माता पिता सहारा न बने तो वो संसार में पैदा ही नहीं हो सकता। किसी ने कहा जया दुखम, जो कुछ भी आदमी संसार में बनाता है पहले एक दूसरे के सहयोग से कुछ बन नहीं सकता, और विडंबना देके अगर कुछ बना देता है तो यहाँ से ले जाने में कुछ भी कोई भी समर्थ नहीं। और किसी ने कहा जरा दुखम, इस संसार में आदमी कितना भी ज्ञानी ज्ञानी हो जाए, कितना विद्वान हो जाए, लेकिन हर किसी को कितने संसाधन प्राप्त हो जाए फिर भी बुढ़ापा आएगा और बुढ़ापा सारे लोगों की जड़। और किसी ने कहा अंत काल महादुखम, के जब संसार से जाने की बारी आती है तो ये गले में भाई अंधों के द्वारा फंदा पड़ता है, जबरदस्ती बगैर हमें बताए बगैर हमारी मर्जी के यहाँ से हमें वो ले जाते हैं। तो अंत काल महादुखम, तो मैं ये जानना चाहता हूँ ये अंत काल होता कैसा है और अंत काल में आदमी को करना क्या चाहिए। जब ये चर्चा चल रही तो एक महात्मा ने कहा कि अंतिम वेला में आदमी ने जो कुछ भी जीवन में बारंबार किया, यानी जिसमें आदमी का तन होता है, जिसमें आदमी का मन होता है, जिसमें आदमी का इष्ट होता है, वही उसे अंत काल में प्राप्त। तो जब जिसके मन में सारे जीवन में संसार और संसार का कार्य ही मचेगा तो भाई मुक्ति तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि अंतिम वेला में भगवान ने कहा अंत काले समाने मृत्यु वेला में अगर तू मेरा ध्यान करेगा तो मैं तुझे सदगति दूंगा। तो सभी महात्माओं को बड़ा दुख हुआ कि हम अंतिम वेला के बारे में नहीं जानते। और उपस्थित बंधुओं, हमारे देश की पहली सुक्ति है वो अभी न जानते कि उसको पिछले पहले तो किसी को यही पता संसार में नहीं है कि किसका अंतिम वेला या यहाँ से जाने का समय कब कहाँ किस रूप में उपस्थित होगा, किसी को यही तो पता नहीं है। आगे जो मृत्यु है ये तो गर्भ में भी किसी को समाप्त कर सकती है, बड़ी जवानी में समाप्त कर सकती है, और बुढ़ापा तो है ही उस मृत्यु के आगोश में जाने का समय। तो सब निश्चय किया कि जब तक मृत्यु को सुधारने का हमें कोई सहारा नहीं दिखाई देता तब तक हम यहाँ पर भजन करेंगे। और नैनीसार में के ऊपर जितने भी ऋषि मुनि इकट्ठे हुए थे उन सब ने मिलकर भगवान से प्रार्थना करने के लिए यज्ञ का आरंभ किया। यज्ञ में विष्णु शास्त्र कहता है कि जिसे भगवान का बनना हो, जिसे भगवान से मिलना हो, जिसे भगवान को समर्पित होना हो, या जिसे अपना मन भगवान को दे देना हो, जिसे अंतिम सहारा भगवान को बनाना हो, क्योंकि संसार के सहारे जितने भी हैं शरीर के साथ छूट जाते हैं, तो जिसे भगवान को अपना बनाना हो उसे यज्ञ करना चाहिए। सभी ऋषि मुनि नैमिषारण्य ने के तीर्थ पर यज्ञ करते हैं और क्या कहते हैं, ॐ त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनं उर्वारुकमिं बंधनं मृत्युर्मोक्षामृतं। हम उस परम पिता को पुकारते हैं, हम उस परम पिता परमात्मा को अपना बनाना चाहते हैं, जो परमात्मा संसार को बनाता भी है, चलाता भी है, और एक दिन कल्याण भी करता है, संभालता भी है। प्रभु हम संसार में आए हैं, हमें इतना आशीर्वाद दो कि इस संसार में आकर जितने भी हमारे कर्तव्य कर्म हैं उन सब कर्तव्य कर्मों को करने के लिए हमें जितने भी माता पिता के द्वारा, जितने ग्रंथों पंथों के द्वारा हमें अच्छे से अच्छे संस्कार प्राप्त हो सकते हैं, जो शास्त्र विषय ज्ञान प्राप्त हो सकता है उस सब ज्ञान को प्राप्त करें और सब कर्तव्य कर्मों को करें। और एक दिन जब ये शरीर छूटे तो हम तेरे हो जाएंगे। भगवान प्रसन्न हुए, भगवान ने शिव जी को महाराज को इन ऋषियों के बीच में भेजा है। शिव जी आए हैं, ऋषि मुनियों ने अपनी शंका जाहिर की कि जब तक संसार है
आवा कमल रूपी प्रेत गर्भ की कथा का संवाद मैं आपको सुनाता हूँ। उपसी बंधु पुण्य पावन गर्भप्राण जी की कथा भगवान नारायण के द्वारा गर्भ जी को माध्यम बनाकर संसार मात्र को दी गई। 18 प्राण में 14 प्राण है गर्भप्राण, जिसको गर्भप्राण में ये बताया गया है तू पैदा कहाँ से हुआ, तू पैदा होता कैसे हो, पैदा होकर तुझे संसार में प्राप्त क्या होगा कथा दी गई है। जिन परिवार वालों ने इस कथा का श्रवण किया है, इस कथा को मैंने बड़े विस्तार से अच्छे ढंग से जो शास्त्र की है उसे परिवार को सुनाया है और हमारे देश की एक कथा है। मेरा और जन्म नहीं आया।
ਬਲਵਿੰਦਰ ਪਾਲ ਜੀ ਮਾਨਾ ਵਾਲੇ ਉਹ ਦੋ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਆ ਕੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨਗੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਪਾਲ ਜੀ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ੍ਰੀ ਗੜ੍ਹ ਕਲਾਂ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਸਤਸੰਗ ਜੀ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੇ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹਾਂ ਔਰ ਪਾਪ ਮਹੇਸ਼ ਜੀ ਔਰ ਪਾਲ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਬੜੇ ਚਿਰ ਤੋਂ ਮੇਲ ਜੋਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਵਾਲੀ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਸਾਡੇ ਦਾਦੀ ਜੀ ਲੱਗਦੇ ਸਨ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿਲ ਵਰਤਣ ਵਾਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਰਿਹਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਅ ਜੀ ਦੱਸ ਕੇ ਗਏ ਵੀ ਧਾਰਮਿਕ ਵਿਚਾਰਾਂ ਵਾਲੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਗਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਦਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਸਿੱਖਿਆ ਮਿਲਦੀ ਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਗਾਂ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੇਲ ਜੋਲ ਦੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਇੰਨੀ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਈ ਆ। ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਔਰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕੇ ਕੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਬੜੇ ਚਿਰ ਤੋਂ ਬਲਾਕ ਦਈਆ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਚਲੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰੋਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜੰਤਰ ਨੂੰ ਅਤੇ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਮੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਖੜਾ ਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਦੇਣ ਆ ਜੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਬੜੇ ਤਗੜੇ ਹੋ ਕੇ ਉੱਥੇ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਇਹ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਕੇ ਦਿਮਪਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਸਰਦਾਰ ਸਰਪੋਰ ਸਿੰਘ ਭਲਾਈਪੁਰ MLA ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਗਾਉਣ ਲਈ ਆਏ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਉੱਥੇ ਬੜੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ ਔਰ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸੰਧਾ ਦੀ ਬੁੱਧ ਭੇਟ ਕਰਦਾ ਉਸੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਜੋ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਈ ਰੱਖੇ ਔਰ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ। ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਸਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਭ ਤੋਂ ਖਿਮਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਸ ਸ਼ੋਕਮਈ ਰਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੀ ਸਮਾਜਿਕ ਵੀ ਬੰਦੇ ਆਏ ਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਬੋਲੂੰਗਾ। ਨੰਬਰਦਾਰ ਮੰਗਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮਾਸਟਰ ਜਵੇਰ ਸਿੰਘ, ਸਰਬਜੀਤ ਮਾਨ, ਦਰਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ ਜੀ, ਸਰਪੰਚ ਕਲੇਰ, ਚਮਨ ਲਾਲ ਜੀ, ਹਰਜੀਤਪ੍ਰੀਤ ਕੰਗ ਜੀ, ਸਤੰਤਰ ਮੁਨੀ ਜੀ, ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਜੀ, ਬਲਵਿੰਦਰ ਪਾਲ ਜੀ ਮਾਨਾ ਵਾਲੇ, ਪ੍ਰਮੋਦ ਕਾਲੀਆ, ਲਖਬੀਰ ਜੀ ਬਲਸੀਆਂ, ਸਰਪੰਚ ਫੁੱਲੇ ਨੰਗਲ, ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਖਲਸੀਆਂ, ਕਾਬਲ ਸਿੰਘ ਖਲਸੀਆਂ, ਮੰਗਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਸਰਪੰਚ ਕੋਟ ਪ੍ਰਤਾਪ, ਚਰਨਜੀਤ ਜੀ, MC ਸਾਹਿਬ ਜੰਡਿਆਲਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰੰਧਾਵਾ ਦੋ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰੰਧਾਵਾ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੇ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਗੁਰਦੇਵ ਭਾਅ ਜੀ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਵੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੁਭਾਅ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੰਜ ਬੇਟੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਬੇਟੇ ਸੀ, ਕੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਵਿਚਾਰੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਧ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਰਹੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਔਰ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਦਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬਣਾਇਆ ਵਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਉਹ ਵਾਹ ਫੜਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰਦਾ ਵਾ ਉਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਚੱਲਦੇ ਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਟਿੱਪਾ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਉੱਚੇ ਉਹਦੇ ਖੜਿਆ ਸੀ।
ਉਹਨੇ ਦੋ ਸੌ ਬਣਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਬਣਾਇਆ ਉੱਚੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਖੜਿਆ ਬਹੁਤ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਿਚਰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਕੇ ਕੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜਰਨੈਲੇ ਵਾਲੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਆ ਅਸੀਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਨਾਂ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆ ਵਾ ਅਸੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਸੱਤਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਮੇਰੀ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ ਸਾਡੇ ਹਲਕਾ ਬਾਬਾ ਬਰਨਾਲਾ ਦੇ ਐੱਮਐੱਲਏ ਸਾਹਿਬ ਸਰਦਾਰ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭਲਾਈਪੁਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 2 ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨਗੇ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭਲਾਈਪੁਰ। ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅਜੂਰੀ ਜੁੜ ਬੈਠੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ ਆਓ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰੀਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਦਾ ਵੀ 2-3 ਵਾਰੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਇਨਸਾਨ ਸਨ, ਬੜੇ ਮਿਲਾਪੜੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਗੁਰਬੇ ਦੇ ਕੰਮ ਆਉਣ ਵਾਲੇ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਸਨ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪਰਿਵਾਰ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕੋਲ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਔਰ ਚੰਗੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਮਾਦ ਸ਼੍ਰੀ ਕੇ ਕੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਲਾਕ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੀ ਰਹੀ ਦੇ 3 ਵਾਰੀ ਲਗਾਤਾਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣੇ ਔਰ ਮੰਦਰ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਬੜਾ ਕਾਫੀ ਲੰਮਾ ਸਿਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਮੰਦਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਾਇਆ ਅਤੇ ਜੋ ਬੜਾ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਰੇਗੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਦਰ ਬਣਿਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁੰਦਰ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਜੋ ਮੰਦਰ ਬਣਿਆ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਔਰ ਸਰਦਾਰ ਜਸਮੀਤ ਸਿੰਘ ਡਿੱਪਾ ਜੀ ਦੀ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧੀ ਮਾਂ ਮੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਹੈ। ਔਰ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਮਾਂ ਪਿਓ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇੱਕ ਘਰ ਦਾ ਜਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਬੜੀ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦੀ, ਪਰ ਕੀਤਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭਾਣੇ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਪੈਂਦਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ੀ, ਪਿੱਛੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ੀ। ਔਰ ਸਰਦਾਰ ਜਸਮੀਤ ਸਿੰਘ ਡਿੱਪਾ ਜੀ ਨੇ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀ ਉੱਥੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਲਵਾ ਲੈਣੀ। ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਡਿੱਪਾ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਕੋਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ ਕੇ ਕੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਆਈ ਹੋਈ ਸੰਗਤ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨ, ਸ਼੍ਰੀ ਕੇ ਕੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ। ਅੱਜ ਮਾਤਾ ਸੁਨੰਦਰਾ ਜੀ ਦਾ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਗਮਟਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ, ਪੰਡਿਤ ਧਿਆਨ ਚੰਦ ਦੇ ਘਰ ਅਤੇ ਮਾਤਾ ਤੇਜ ਕੌਰ ਜੀ ਕੁਖ ਤੋਂ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੋਏ। ਇਹ 2 ਭੈਣਾਂ ਅਤੇ 2 ਭਰਾ ਸਨ। ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੂਜੀ ਭੈਣ ਸੀ ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਰੂਪ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੰਤਾਂ ਵਾਂਗ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ। ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲ ਚੰਦ ਜੀ ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਰੂਪ ਲਾਲ ਜੀ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਰੂਪ ਲਾਲ ਜੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹਨ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਪਰਿਵਾਰ, ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸਰਪੰਚ ਬਣਦੇ ਰਹੇ ਲਾਲ ਚੰਦ ਜੀ ਅਤੇ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ।
माता सुमित्रा जी का जो शादी जंगाले में श्री काशी राम जी के सपुत्र सतपाल जी नाल हुई, उन्होंने अपना जो जीवन बहुत ही वधिया गुजारिया ते नीवे होके गुजारिया। तकरीबन मैनू 37-40 साल हो गया इस कारण दे नूं। अज तक मैं कभी किसी को यह नहीं सुनिया भी माता सुमित्रा ने किसी का दिल दिखाया। बहुत ही निघे सुभाव है जी, उन्होंने घर 5 बेटिया ने जन्म लिया, 3 पुत्र उन्होंने घर पैदा हुए। एक जिहड़ा पुत्र सी चढ़दी जवानी दे विच एक्सीडेंट दे विच पूरे हो गए, उन्होंने तो पहला उन्होंने जी वड्डी बेटी आ वरिंदर, उन्होंने हसबेंड सूरज प्रकाश जी जिहड़े स्वर्ग दे वासा उन्होंने होया, उन्होंने तो बाद श्री रमेश कुमार जी ते पाल जी दो सपुत्र होए। उन्होंने जी छोटी बेटी आ उषा जी, उन्होंने जेडे हसबैंड श्री कस्तूरी लाल जी, लता जी, ते उन्होंने हसबैंड रकेश कुमार जी, नीता जी जेडे दिल्ली च रहते आ, उन्होंने हसबैंड जेडे आ पाल बबल पाल जी स्वर्ग में, उन्हों का वासा हो गया। मैं दसना तुम ये चाहना वहां भी ये जो परिवार आ इस माता के सहारे जो तुर के इतों तक आया वा, उन्होंने जेड़े भी दिमाग लगे बहुत वधिया लगे, नीवे हो के चले ते हर के नाल मेल मिलाप उन्होंने रखा, अपने आप को नीवा रखा, रेल चुकन की उन्होंने बहुत आदत सी। बच्चों के बच्चे हो जाते सियाण के सियाण हो जाते थे, इस लागे बने कोई भी किसी ने कोई सलाह लेनी होती तो माता सुमित्रा जी को याद करते। मैं ये तुम दसना चाहता हाँ कि जिहड़ियां भैणा मेरिया बेटियां वा जां बेटियां, इन्हां ने जिस भी चीज़ नूं हाथ पाया उन्हूं सिरे ते खड़िया, इन्हां दे बिना कोई काम सिरे नहीं चढ़ सकता, भावें धार्मिक होवे ते भावें सियासी होवे। युग दे विच जां यूएसए च कह लईए भी उत्थे धार्मिक नां दी कोई चीज़ नहीं, क्योंकि उत्थे जिहड़ियां बीबियां वा भैणां वा उह नास्तक हो गईआं। साडे पंजाब दे विच अजे इह प्रथा चलदी आ, पर मैं एक बेनती जरूर करनी चाहुंदा वा, मेरी गल किसे नूं चंगी नहीं लगनी, जदों पंडित जी गगन पुराण जी का अध्ययन करते आ सुनाउंदे आ दसदे आ ते प्लीज उन्हां वल ध्यान दिया करो, गल्लां दे घर जाके भी बहुत कर लैणी आ। पंडित जी दी एक एक गल जिहड़ी आ लाई मोहर आ जिहड़ी इन्हां दसी आ, पर मैनूं कोई ये नहीं कह सकदा कोई भैण जी भी इहनां पंडित जी ने की आख्या। सतंदर मुनि जी आ पोस्ट ग्रैजुएट आ, साडे इलाके दे विच सनातन धर्म नां दी कोई चीज़ नहीं सी, इन्हां नूं नौकरी मिलदी सी कॉलेज दे विच प्रोफेसर दी, इन्हां ने उन्हां नूं छड्ड के ते अपने सनातन धर्म नूं पहल दित्ती जिहड़ा उस इलाके दे विच सनातन धर्म जिहड़ा जिंदा कीता। जिहड़े मेरी गल करदे आ कि मैं धार्मिक बंदा वां, मैं कोई धार्मिक बंदा नहीं हैगा,
मैं सियासी बंदा सतंत्र मुड़े जी ने मैं इस पास लाया तो जी मैं मंदिर की सेवा कर सकता मैं फिर दोबारा इन्हों बेनती करना अपन भैनों भी इम की गल जी है ना कि राय गाय कि वाह पवे किसी के गल जरूर सुना करो हर गल के कोई ना कोई दम जरूर होंगे वा मैं अपने वालों अपने परिवार वालों मैं हर भैन हर वीर बेनती करना वा भी प्रशादा जरूर छक के जाए क्योंकि माता की जी इच्छा हैगी भी मेरे मरने के उत्ते जिन्हें भी मेरे बच्चे बेटियां आन सारे को प्यार के नाल प्रशादा छकायो मैं जिहड़े भी इत्थे बंदे आए जां मेरे भैण आ जां वीर आ मैं उन्हां दा एक एक कदम अपने मत्थे नाल ला के सिर झुकाउणा ते परम पिता परमात्मा पास अरदास करदा वी हे सच्चे पातशाह इस माता नूं अपने चरणों में नवास बख्शी पिछले परिवार को भैन भरावों पाणा मनन का बल बख्शी जय श्री राम जय श्री राम धन्यवाद जय शांति धान्यम पशु